Banyak aktor India terlihat sangat bagus saat lip sync lagu di film-film mereka. Inilah suara asli mereka pertama. Shah Rukh Khan. Kedua, Sidharth Malhotra. Ketiga, Hrithik Roshan. Keempat, Aditya Roy Kapoor. Kelima, Abhishek Bachchan. Yuk kita simak. शोज देख देख कर थक चुका हूँ, मैं लचाओ के अब चुका हूँ। आंखें खुली पर दिमाग सो जाएगा, सुन ना यार सब सही हो जाएगा। रैंडम ख्यालों का पुलाव है पकाया, ये करण का हर हीरो लंदन से क्यों आया। जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंग, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा।